अच्छा ये राजकुमार भैया के पास आज हम कटरा गए तो हम तो भैया कवि सम्मेलन से 2-3 दिन से अशोक चाचा फट्टे आ रहे, परेशान हो रहे। नहीं हम बता रहे सो हमें आ रही थी बहुत खांसी, तो हमने कहा यार राजकुमार भैया रात को मंगलगिरी में चाचा हरों ने कवि सम्मेलन डल्ला और हमें खांसी आ रही, जब खांसी कैसे मिटे। तो राजकुमार भैया कहने लगे यार वो दवाई मवाई लेना पड़े। हमने कहा राजकुमार भैया इतनी जल्दी नहीं मिटे और हमें संचालन करने, हमारी खांसी मिटाओ। तो राजकुमार भैया कहने लगे तुम्हें बिल्कुल एक ही डोज में मिटाने। हमने कहा यहाँ मिटाने। कहने लगे दवाई बताएं। हमने कहा बताओ। राजकुमार भैया कहने लगे अब देखना भाई साहब आनंद में ज्ञान की बातें कहाँ से मिलती हैं। मैंने कहा राजकुमार भैया एक ही डोज में खांसी मिटाओ। राजकुमार भैया बोले थोड़ी सी पी लो। हमने कहा कहने लगे अखिल भाई दारू। कहा राजकुमार भैया दारू पीने से मेरी खांसी कैसे मिट सकती है। राजकुमार भैया बोले अखिल भाई दारू पीने से लोगों की बाप मताई की संपत्ति मिट गई, तुम्हारी खांसी न मिट पाए।